दोस्तों, क्या आप लोग के मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही? तो आज इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूँ कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आसान तरीके से आप लोग सिखाऊंगा कैसे अपने मोबाइल की आवाज़ ठीक करते हैं। जी हाँ दोस्तों, या अगर आप लोगों को कोई भी बंदा फ़ोन करता है तो तब भी आवाज़ नहीं आती, या ऐसे कुछ भी आप लोग देखो तब भी नहीं आवाज़ आती है, तो मैं ये प्रॉब्लम को 100% सॉल्व करने वाला हूँ। बिल्कुल आसान तरीके से मैं ठीक करने वाला हूँ। तो वीडियो को एकदम लास्ट तक कंप्लीट देखना है। बिल्कुल आसान तरीके से आप लोग सिखाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने सेटिंग ओपन कर रखी है अपने फ़ोन की। तो जैसे आप लोग सेटिंग अपने फ़ोन को ओपन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ से देखिएगा, यहाँ पे मैंने अपनी सेटिंग ओपन किया है। तो सेटिंग में आना है, यहाँ पे आपको देख सकते हो, आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पे सबके मोबाइल में होता है साउंड वाइब्रेशन, और मोबाइल में होता है और कुछ ऑप्शन अलग दिए रहता है, मगर साउंड वाला ऑप्शन 100% सबके मोबाइल में रहता है। यहाँ पे देखने को मिलता है आप लोगों को। तो अगर आप लोगों को नहीं मिलता है तो यहाँ पे आप लोग सर्च भी कर सकते हो, सर्च सेटिंग से। और यहाँ पे आपको साउंड वाइब्रेशन वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पे कुछ इंटरव्यू इस तरीके से देखने को मिलेगा, जहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है मीडिया वाला, रिंगटोन वाला, अलार्म वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे देखिए मीडिया वाला अलार्म अलग होता है और अलार्म वाला ऑप्शन अलग होता है, रिंगटोन वाला अलग होता है। अगर आप लोगों को आवाज़ नहीं आ रही तो मैं 2 स्टेप बताऊंगा जिससे आप लोग दोनों स्टेप आसान तरीके से ठीक हो सकता है। और लास्ट स्टेप वाला एकदम बिल्कुल आसान तरीके से ठीक हो जाएगा अगर ये वाला नहीं ठीक हुआ। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को एकदम लास्ट तक कंप्लीट देखना। बिल्कुल आसान तरीके से लास्ट स्टेप मैं बताऊंगा जिससे एकदम 100% ठीक हो सकता है। जी हाँ, तो ये हो जाएगा, मतलब ये पक्का ये भी स्टेप से ठीक हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखिए, ये देख सकते हो आप लोग, ये अलार्म वाला मीडिया वाला सबसे पहले आपको यहाँ से ऑन कर देना है, अलार्म वाला ऑन कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हो रिंगटोन वाला जो है पूरा लाइन जो नहीं है खाली है, तो इससे पहले आप भर देना। जैसे यहाँ पे भर दे रहा हूँ, तो यहाँ मैंने रिंगटोन लगा दिया है कुछ इस तरीके से। तो आप इसे ऑन कर देना, पूरा फुल कर देना है। इससे होता है क्या, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं है तो ये भी ठीक हो जाएगा, अगर आपको कोई बंदा फ़ोन करेगा तब भी बजेगा। जी हाँ दोस्तों, इससे हो गया, मैंने फुल कर दिया है। अब ये आसान तरीके से यहाँ पे कुछ करना नहीं है आप लोगों को, बिल्कुल तीनों से लाइन बढ़ा देनी है। और दूसरा स्टेप ये है कि आप लोग जैसे कभी भी आपका फ़ोन में कभी अचानक आवाज़ चली जाए, या अचानक आपकी आवाज़ बंद हो जाए, या आपका अचानक फ़ोन आ रहा है बंद हो जाए, या अचानक आवाज़ चल रही है, आप लोग कुछ देख रहे हो तो अचानक बंद हो गई आवाज़, जो कि कभी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। यहाँ पे आप लोग कम से कम साउंड वाइब्रेशन पे आते हो तो यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग कर देते हो, ऑन कर देते हो, तब भी आपका ठीक नहीं होता। मैं 100% एक सेटिंग बता रहा हूँ, सीधा उसको आप लोग फॉलो करोगे तो आपका बिल्कुल 100% ठीक हो जाएगा। एक ट्रिक है जिससे आप लोग एक क्लिक में, मतलब एक क्लिक में आपका ठीक हो जाएगा। जी हाँ, तो ऐसा कुछ होता है मोबाइल में, एक प्रॉब्लम आ जाती है कभी कभी कि अगर आप लोग कुछ भी अचानक कुछ मोबाइल में हो जाए तो सीधा मैं बताता हूँ आप लोगों को, अपने मोबाइल फ़ोन को डायरेक्ट स्विच ऑफ कर दो। जी हाँ दोस्तों, तो अगर आपके मोबाइल में फ़ोन आवाज़ नहीं आ रही है, अचानक चली गई आवाज़, ऐसे नहीं आ रही है, तो मैं बताता हूँ 100% अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन करो 5 मिनट बाद, तो तब देखिए आवाज़ कैसे आती है। जी हाँ दोस्तों, तो मैं 100% आप लोगों को बता रहा हूँ, ये ट्रिक यूज़ करिए। अगर आपके मोबाइल में यहाँ से देखिए, अगर कोई बंदा आपको मतलब फ़ोन करता है तो फ़ोन वाला ये यहाँ से ठीक कर लीजिए। अगर आपके मोबाइल में ऐसे कुछ भी चलाते हो, जैसे यूट्यूब हो गया व इंस्टाग्राम हो गया, कुछ भी चलाते हो आप लोग, आवाज़ नहीं आ रही है, तो 100% मैं बता रहा हूँ आप लोग को अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करना है। 5 मिनट बाद ओपन करोगे तो आपका अपने आप प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जी हाँ, तो 100% आपकी आवाज़ आने लगेगी। ये ट्रिक आप लोग 100% यूज़ करिए, आपका पक्का आवाज़ आने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो पसंद है तो लाइक, अपना चैनल कर लिएगा सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय बाय।